अधूरी पत्नी, देवता समान पति को धोखा देने वाली एक नासमझ औरत, झूठ की सेज पर सजी सवरी एक परछाई, एक ऐसी अधूरी माँ जिसकी कोख से किसी के घर का कोई चिराग रोशन नहीं होगा, एक ऐसी बहू जो अपनी सास की हर उम्मीद को खुद अपने हाथों से दफन कर देगी। अग्नि का पान मैंने किया है, उसकी परीक्षा मुझसे ले। अर्धांगिनी बना दिया तो विशाल की बीमारी मुझे दे। कसूरवार मैं हूँ, मौत मुझे दे। तुझे इंसाफ करना होगा माँ। इंसाफ के पलड़े में एक तरफ एक गुनहगार औरत खुद खड़ी है और दूसरी तरफ उसकी मांग का सिंदूर और मंगलसूत्र। गौर से देख कौन सा पलड़ा भारी है, मेरे सिंदूर के रंग और इन काले मोतियों का या फिर मेरे गुनाहों का। आज तुझे न्याय करना होगा माँ, वरना तेरी इस चौखट पर मैं अपना सर पटक पटक कर अपनी जान दे दूंगी। बस मधु बस, हो गया तेरा पश्चाताप। क्या? हाँ बेटे, विशाल को कोई बीमारी नहीं। ये सोच सोच के मैं तड़पता और रोता रहा कि विशाल के साथ ही मजाक किया क्यों उन्होंने। एक ऐसे देवता समान इंसान के साथ जो सिर्फ अपनी माँ की जिंदगी और खुशी के लिए अपनी खुशियों को भूल के तेरी फिक्र में पड़ गया, जो पति हो के भी तेरा पति न बन सका, जिसे खिलौना समझकर तू हमेशा खेलती रही, जिस पति की सेवा करना तेरा धर्म था, उसी से तू दिन रात सेवा करवाती रही। बेटी, बाप बनकर पाल तो मैंने तुझे लिया, मगर मां बनकर एक आदर्श पत्नी के संस्कार में तुझे ना दे सका। इसीलिए मुझे सब कुछ करना पड़ा। लिवर की मामूली सी सूजन को कैंसर का नाम देके मुझे झूठ बोलना पड़ा, सिर्फ तेरी भलाई के लिए, तेरी अच्छाई के लिए, ताकि विशाल से बोले हुए हर झूठ का पश्चाताप तू कर सके। आज वो पश्चाताप हो गया। आज मेरे मन से एक बहुत बड़ा बोझ उठ गया। देख, हो रहा तेरा बलमा। माफी मांगनी है बेटे तो इससे मांग, जिसकी गरीबी और मासूमियत से तू हमेशा खेलती रही। सच्चाई जान के अगर ये चाहता तो हमारे मुंह पे थूक के चला जाता, मगर नहीं गया, इसलिए कि ये वाकई तुझसे प्यार करता है। इसने न सिर्फ मुझे बल्कि तुझे भी माफ कर दिया, और देख आज फिर ये तुझे लेने आया है। मुझे माफ कर दो विशाल, मैं तुम्हारी गुनहगार हूँ। नहीं मधु, नहीं। तुमने तो मुझे प्यार की इतनी बड़ी दौलत दी है जो मैं बयान भी नहीं कर सकता। जो सुख तुमने मेरी मां को दिए हैं वो मैं कभी नहीं भूल सकता। मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि कोई मुझसे इतना प्यार करता है कि वो मेरी खातिर भगवान से भी लड़ने को तैयार हो सकता है। विशाल, मेरे विशाल। काश ये तूफान थम जाए भगवान, मेरे विशाल को कुछ ना हो। ये बारिश रोक ले भगवान, ये बारिश रोक ले। सारा कसूर मेरा है, ना रुकता तो अब तक घर भी पहुंच चुके होते। मधु को अगर कुछ हुआ तो मैं अपने आप को कभी माफ नहीं कर सकूंगा, कभी नहीं। अरे ये क्या कर रहे हो तुम? अगर सर्दी लगी तो जानती हो ना, जरा सी बात में तुम्हारी तबीयत खराब हो जाती है।
तुम्हारी भी तो। तुम बीमार पड़ गए तो? चलो कम ऑन, चुपचाप ये जैकेट पहनो। ओफो। हाँ अब ठीक है, शाबाश। लेफ्ट। प्लीज रोकिए रोकिए। क्या हुआ? ऐसे मेन रोड पर छोड़ देंगे? बैठ जाओ। मधु कम ऑन, हरी अप। तुम पीछे बैठ जाओ। हाँ। चुक चुक चू, सदा सुहागन रहो बहू। मैंने सुहाग रात को बैराग की रात में बदल दिया। ये मेरी जिंदगी की पहली कमाई। एक ज्वालामुखी बने जो हम सबको जलाकर राख कर देगा। झूठ नहीं बेटे, सच है, उसे कैंसर हुआ। अगर हो सके तो थोड़ा सा ऊन और सलाइयां लेते आइएगा, और स्वेटर के साथ मोजे भी बन जाएंगे अपने पोते के लिए। वो पोता कभी नहीं आएगा मधु, कभी नहीं आएगा मधु। कोई बच्चा जन्म नहीं लेगा इस घर में। तू कभी माँ नहीं बन सकेगी, कोई तुझे माँ नहीं कहेगा। विशाल के साथ साथ तेरी माँ की उम्मीदें सब सपने खाक में मिल जाएंगे। विशाल का नाम खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। विशाल का नाम खत्म हो जाएगा मधु, हो जाएगा मधु। मधु, क्या हुआ? एक बात कहनी थी। कहो। बुरा तो नहीं मानोगे? पहले वादा करो कि मैं जो कुछ कहूंगी सुनकर मुझे माफ कर दोगे, नफरत नहीं करोगे मुझसे। नफरत और तुमसे? अरे पगली, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। कहो, क्या बात है? पहले वादा करो। वादा? मुझे गलत मत समझना विशाल। मेरी एक सहेली थी, नीना। चंद ही महीने हुए थे उसकी शादी को। पता चला एक दिन वो जलकर मर गई। वो खुद नहीं जली थी, बल्कि उसके पति और ससुराल वालों ने मिलकर उसे जलाया था। इस सदमे ने मेरे अंदर मर्दों के लिए नफरत पैदा कर दी। मैं तो शादी करना ही नहीं चाहती थी। बहुत से रिश्ते आए, लेकिन मैंने ठुकरा दिए। नैनी और अंकल ने कितने जतन किए, लाखों कस्में दी। फिर एक दिन थक कर मैंने हार मान ली और शादी के लिए हाँ कर दी। उस भीड़ में तुम भी थे, सबसे अलग। मैं मान गई, शादी हो गई, और तुमसे दूर रहने के लिए जो नाटक मैंने खेला था वो नाटक चलता रहा। नाटक? हाँ, बीमारी का नाटक। मुझे कभी कोई बीमारी नहीं थी विशाल। वो सब ढोंग था, झूठ था। तुमसे दूर रहने और तुम्हें परखने का एक बहाना था। क्या? हाँ विशाल, मुझे कोई बीमारी नहीं है। मैंने तुम्हें धोखा दिया और तुम दिन रात मेरी सेवा करते रहे। मुझे इतना प्यार देने लगे कि मुझे खुद से शर्म आने लगी। तुम्हारी मासूमियत और सादगी ने मेरी जुबान पर लाखों ताले लगा दिए। मैं डरती रही कि अगर अब तुम्हें सच्चाई का पता चल गया तो तुम मुझे कभी माफ नहीं करोगे। मैं तुम्हारी मोहब्बत और माँ की ममता को हमेशा के लिए खो दूंगी। लेकिन अब मुझसे ये बर्दाश्त नहीं होता। मैं तुमसे और दूर नहीं रह सकती। मैं तुम्हारे करीब आना चाहती हूँ विशाल। मैं तुम्हारा विशाल, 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 नहीं विशाल, अंकल, विशाल, नहीं विशाल, तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकते विशाल, अंकल, नहीं मानी, नहीं
क्या हुआ अंकल? विशाल कैसा है? आई एम सॉरी बेटे, उसे मैं बचा न सका। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। नहीं, विशाल, विशाल तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकते। मुझे छोड़ के नहीं जा सकते। विशाल, तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकते। तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकते। मधु, मधु, होश में आओ। विशाल, मुझे अकेला मत छोड़ना। मुझे अकेला मत छोड़ना। नहीं छोड़ूंगा तुझे पगली, कभी नहीं छोड़ूंगा। तुमने कोई बुरा सपना देखा है? मैं हूं ना तुम्हारे पास, कुछ नहीं हुआ मुझे। रिलैक्स, रिलैक्स।